Hi, I'm Patrick Perry. I'd like to show you how to application debit card or online. I'd like to show you. Okay, using application debit card. Application debit card is you gotta fill up the bio application debit card. Now, if you go to the bank, go ask the need to get the debit card. People give you a application debit card. They're gonna give it to you. If you finish about the application debit card, give it to your people. People gonna give you a debit card. They gonna give you one. Now, how will you fill up the application with a debit card? Take a look at that right here. Take a look. Right here. You see right here? Could be right here. You don't tell what to do for that is. If you don't know, go ask your family, go ask your staff, go ask people at work, family going to help you. Your staff going to help you. People go to church, they're going to help you. They're going to help you to fill up the application debit card. They're going to fill up the application. It'll be right here. It'll be right here. You say, Mr., Mrs., Miss. Your first name, your middle name, your last name, your date of birth. Right here. Mother, middle, maiden name. Application. Right here. Email ID. Right here. You see right here, it's a number 3, but right here, it's a 4 at on card 1, maybe the 4 at on card 2, it'd be right here. Number 4, residential address, you'd be right here. You'd be right here. You'd be right here. Number 5, office business address. Be right here. You'd be right here. Number 6, communication address. You say office. You'd be right here. Telephone number with STD code, it'd be right here. Number 7, it'd be right here. It'd be right here. It'd be right here. Number 8, signature of application. Maybe your name, it's just your name. It's a photo card, non-photo card. Let's see here. It'll be right here. Maybe it doesn't say name, debit card. It'll be right here. Number 10. It'll be right here. It's a signature of
Kent. That'd be right here. Let me see, number two right here. And that'd be right here. You know Ted what to do. It'd be right here. It'd be right here. It'd be right here. They say reset, it'd be right here. It'd be right here. It'd be right here. Now listen to me, okay? If you don't know, go ask. Go ask your friends. If you don't know, go ask your friends. Your friends going to help you. Go ask your family. Your family going to help you. Go ask your staff. Your staff going to help you. Go ask if people go to church. People go to church, go to help you. Go ask your neighbors. Your neighbors go to help you. Go to help you. Now, I like to show you about the YouTube. The YouTube is say how to the application debit card. I like to show you that is. I like to show you. Okay, start the car. Start the application with the debit card. Now watch that videos. You tell what to do. Now watch that videos. वेलकम टू इन्फोसिक्स। आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा स्टेट बैंक में अगर आप नया एटीएम के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आप कैसे कर सकते हो। अगर आपके पास स्टेट बैंक का पुराना एटीएम कार्ड है एंड उसमें चिप नहीं है तो उसके लिए आपको नया एटीएम कार्ड अप्लाई करना होगा, तो वो भी आप रिप्लेस कर सकते हो। इस फॉर्म के जरिए आप नया एटीएम भी ले सकते हो एंड पुराना एटीएम को रिप्लेस भी कर सकते हो। तो कैसे इस फॉर्म को फिलअप करना है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सबसे पहले आपको डेट देना होगा एंड यहाँ पे देखिए लिखा है इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन। तो यहाँ पे आपको ये सारे जो ऑप्शन है यहाँ पे कैपिटल लेटर पे फिलअप करना है एंड यहाँ पे देखिए न्यू एंड रिप्लेसमेंट। तो आपको न्यू एटीएम के लिए अप्लाई करना है या रिप्लेस करना है, यहाँ पे टिक मार्क देना होगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपका नाम देना होगा। तो जब भी आप नाम दोगे तो सबसे पहले आप नाम दीजिए, उसके बाद एक जो डैश है वो छोड़ के आपके जो सरनेम है वो दे दीजिए। देन आपको आपका डेट ऑफ बर्थ देना होगा। देन यहाँ पे सारे डिटेल्स एक एक करके फिलअप करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फादर्स नेम, हस्बैंड नेम। तो अगर आप फीमेल हो तो आपने हस्बैंड नेम एंड फादर्स नेम दे सकते हो, अगर आप मेल हो तो आपने फादर्स नेम दे सकते हो यहाँ पे। देन यहाँ पे देखिए एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस। तो यहाँ पे आपका एड्रेस देना होगा, फुल एड्रेस यहाँ पे देना होगा जहाँ पे आपको एटीएम कार्ड आएगा आपके घर में। तो बैंक में जो एड्रेस है वो आप यहाँ पे दे सकते हो। अगर आप नया एड्रेस पे रह रहे हो तो आपको यहाँ पे नया एड्रेस देना होगा। देन एड्रेस प्रूफ के लिए भी कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पे देना होगा। तो एड्रेस फिलअप करने के बाद टाउन सिटी देना है, देन पिन कोड देना होगा, देन आपके जो टेलीफोन नंबर है वो देना है, देन आपके जो मोबाइल फ़ोन नंबर है वो भी यहाँ पे देना होगा। देन यहाँ पे ईमेल एड्रेस देना है। अगर आपके पास ईमेल एड्रेस नहीं है तो आप यहाँ पे ब्लैंक छोड़ दीजिए। देन यहाँ पे फैक्स का देखिए एक ऑप्शन है, तो अगर आपके फैक्स नंबर है तो दीजिए, नहीं तो ब्लैंक छोड़ दीजिए। यहाँ पे देखिए दोनों ऑप्शन है, प्राइमरी अकाउंट एंड सेकेंडरी अकाउंट। अगर आपके SBI में दो अकाउंट है, मतलब कि आपके नाम पे दो अकाउंट है, तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो। आपके नाम पे जो दो अकाउंट है, एक अगर सेविंग अकाउंट है तो सेविंग अकाउंट पे सिलेक्ट कीजिए एंड दूसरा करंट अकाउंट है तो करंट अकाउंट पे सिलेक्ट कीजिए। लेकिन आपको जिस अकाउंट के लिए ATM चाहिए, आप एक अकाउंट के लिए अगर ATM लेना चाहते हो तो आप एक ही ऑप्शन पे टिक मार्क कीजिए एंड यहाँ पे मेल फीमेल का तो ऑप्शन मैंने बता दिया, अब यहाँ पे टिक मार्क कर लीजिए। अगर आपके SBI में जॉइंट अकाउंट है तो ऐसा और भी एक फॉर्म फिलअप करना होगा, जिसके नाम पे अकाउंट है उसके नाम भी ऐसे ही फिलअप करना होगा। देन उसका भी डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करना होगा फॉर्म जब आप बैंक में सबमिट करोगे तब। तो यहाँ पे देखिए मोड ऑफ ऑपरेशन, यहाँ पे सिंगल एंड EORS दोनों ऑप्शन है,
तो यहाँ पे भी आपको टिक मार्क करना होगा। तो नीचे देखिए बहुत सारे ऑप्शन है, तो नीचे ये सारे ऑप्शन बैंक वाले फिलअप करेगा। आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, बस यहाँ पे आपका सिग्नेचर कर देना है। तो सिग्नेचर आप ठीक से कीजिए, क्योंकि बहुत बार सिग्नेचर ऐसा होता है बैंक में आपका पुराना सिग्नेचर जैसा है था वैसा ही करना होगा। नया सिग्नेचर अगर पुराना सिग्नेचर से नहीं मिलता है तो एटीएम आपको नहीं मिलेगा। इस फॉर्म को कैसे फिलअप करना है मैंने यहाँ पे सारे डिटेल्स बता दिया है। अगर आप फिर भी नहीं कर पा रहे हो तो इस वीडियो को आप दोबारा देख लीजिए, जहाँ जहाँ आपको प्रॉब्लम हो रहा है इस वीडियो को देख के आप कर सकते हो। इस फॉर्म को बैंक में सबमिट करने का टाइम ज़रूर आप अपने एड्रेस प्रूफ लेके जाइएगा, क्योंकि फॉर्म सबमिट करने का टाइम एड्रेस प्रूफ देना ज़रूरी होता है। यहाँ से अप्लाई करने के बाद एटीएम कुछ दिनों के अंदर आपके घर में चला आएगा, तो इसके लिए आपको बस कुछ दिन वेट करना है। अगर आपके बैंक में मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है तो भी आप कर सकते हो। मैंने इसके लिए एक अलग से वीडियो बना है, वो भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हो। एटीएम कार्ड मिलने के बाद एटीएम कार्ड का पिन आप नेट बैंकिंग से भी जनरेट कर सकते हो, एसएमएस से भी जनरेट कर सकते हो। तो इसके लिए भी एक वीडियो मैंने बनाया था, तो वो भी आप देख सकते हो। इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड एंड फैमिली मेम्बर के साथ भी शेयर कर सकते हो, उसको भी हेल्प हो जाएगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। इस तरह का और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल इन्फोसिस को सब्सक्राइब कीजिए एंड इस वीडियो को जरूर लाइक एंड शेयर कीजिए। Okay, I'd like to show you about online for the debit card. I'd like to show you about online debit card on online. I'd like to show you that is. I'd like to show you. Okay, this is a debit card online. Now watch that videos. Now watch. स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपका स्वागत है। रिटेल इंटरनेट बैंकिंग की इस वीडियो में हम आपको ऑनलाइन एटीएम कार्ड ब्लॉक करना बता रहे हैं। यदि आपका एटीएम कम डेबिट कार्ड खो गया है या चोरी हो गया है तो ऐसी स्थिति में उसे ब्लॉक करने के लिए ऑनलाइन एसबीआई में लॉगिन करके ई सर्विसेज टैब पर जाएं और एटीएम कार्ड सर्विसेज ऑप्शन पर क्लिक करें। यहाँ ब्लॉक एटीएम कार्ड ऑप्शन पर क्लिक करें। आप जिस एटीएम कार्ड को ब्लॉक करना चाहते हैं वो जिस खाते से लिंक्ड है वो से डेबिट कार्ड ऑनलाइन। नाउ आई गॉट टेक अ लुक। खाता चुनें। नाउ व्हाट द वीडियो की अकाउंट है इसलिए वो ऑलरेडी सिलेक्टेड है। आगे बढ़ने के लिए कंटिन्यू पर क्लिक करें। यहाँ आप जिस कार्ड को ब्लॉक करना चाहते हैं उसे सिलेक्ट करें। यदि आपका कार्ड खो गया है तो आप लॉस्ट सिलेक्ट करें और यदि आपका कार्ड चोरी हो गया है तो आप स्टोलन सिलेक्ट करें। हमारा कार्ड खो गया है तो हम यहां से लॉस्ट सिलेक्ट कर रहे हैं। यहां कोई रिमार्क देना हो तो वो दें और फिर सबमिट पर क्लिक करें। सबमिट पर क्लिक करते ही एक डायलॉग बॉक्स आएगा जिसमें आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप कार्ड ब्लॉक करना चाहते हैं। ओके पर क्लिक करें। यहाँ डिटेल्स वेरीफाई करें और कन्फर्म पर क्लिक करें। कंफर्म करने से पहले एक बात का ध्यान रखें कि यदि एक बार आपका कार्ड ब्लॉक हो गया तो आप इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा उसे अनब्लॉक नहीं कर सकते। यदि आप वन टाइम पासवर्ड यानी ओटीपी द्वारा आगे की प्रोसेस करना चाहते हैं तो यूजिंग वन टाइम पासवर्ड सिलेक्ट करें और यदि आप प्रोफाइल पासवर्ड द्वारा आगे की प्रोसेस करना चाहते हैं तो यूजिंग प्रोफाइल पासवर्ड सिलेक्ट करें। यहाँ हम यूजिंग वन टाइम पासवर्ड सिलेक्ट कर रहे हैं। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक वन टाइम पासवर्ड आएगा, उसे यहाँ डालें और सबमिट पर क्लिक करें। सबमिट पर क्लिक करते ही ये मैसेज आ जाएगा कि आपका डेबिट कार्ड सक्सेसफुली ब्लॉक हो गया है। अब आपका एटीएम कार्ड ब्लॉक हो चुका है और अगर अब आप नया एटीएम कार्ड चाहते हैं, This is a debit card right here. This is a debit card. Now watch the videos. तो उसके लिए आपको ई सर्विसेज में एटीएम कार्ड सर्विसेज के अंतर्गत ऑप्शन मिलता है रिक्वेस्ट एटीएम कम डेबिट कार्ड का। इस ऑप्शन की सहायता से आप
नया एटीएम कम डेबिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। Okay, now listen to me, okay? You don't have what to do about online, about debit card. You don't have what to do? Well, let's see here. Let me think this. If you go to bank, Go ask the people and say debit. I want debit card. People give you a application debit card. They're gonna give you one. If you finish with the application with the debit card, give it to your people. People are going to give you a debit card. They're going to give you one. Or if you go to online with the debit card, you tell what to do. If you finish about an online with the debit card, you have success. You have success. Hoping you'll like my videos. Oh, hoping you'll like it. Well, maybe that's it.